आज का प्रश्न, फिल्म टाइटैनिक के निर्देशक कौन थे? आपके ऑप्शंस है ऑप्शन ए स्टीवन स्पिलबर्ग, ऑप्शन बी क्रिस्टोफर नोलन, ऑप्शन सी जेम्स कैमरून, ऑप्शन डी रिडले स्कॉट। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी जेम्स कैमरून। इसी तरह की और वीडियोस के लिए इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।